कीबोर्ड फॉर सेल एंड ई स्पोर्ट MK4500 प्रो, पोर्ट्रॉनिक्स हाइड्रा 10, जेब्रोनिक ज़ेप मैक्स निंजा, रेड ड्रैगन फिश प्रो। सब मैकेनिकल है, सिर्फ इसमें ये ज़ेप मैक्स निंजा में ब्लू स्विचेस हैं एंड बाकी के सारे रेड स्विचेस हैं। एंड हॉट स्वैपेबल ये रेड ड्रैगन फिश प्रो एंड ज़ेप मैक्स निंजा है, ओटेमो कंपेटेबल हॉट स्वैपेबल है एंड ये नॉन हॉट स्वैपेबल है, पोर्ट्रॉनिक्स हाइड्रा 10 एंड ई स्पोर्ट MK4500 प्रो। सब रिचार्जेबल है एंड ये वायर्ड के साथ भी वर्क करते हैं, विदाउट बैटरी भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। उसमें भी यहाँ पे सब वायर्स वगैरह है अंदर, यहाँ से आप देख सकते हो। तो ये सब सेल के लिए है, आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पे कमेंट करोगे तो आपको जल्दी जो है इसका सेल वगैरह सब कुछ इन्फॉर्मेशन जल्दी से मिल जाएगा। तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे जो है कांटेक्ट कर सकते हो। मैं लिंक कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। शायद अभी शॉर्ट में नहीं होते हैं लिंक वगैरह पिन, तो इंस्टाग्राम आईडी जो है मैं पिन कर दूंगा, तो आप मुझे वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो।